केन्द्रापड़ा जिला सदर थाना चांदोल पंचायत अंतर्गत बांकीमुंडाई ग्रामर क्षितिशकांत महांती स्थितिवान संपत्ति पर गिरीशकांत महांती और तांको पत्नी प्रतिभा महांती जोर जबरदस्त घर करने उद्यम कर क्षितिशकांत महांती पुओ दिलीप महांती उपजिलापाल निकट में आवेदन करते सदर पुलिस चांदोल भारप्राप्त अधिकारी और डेराबिश तहसिल राजस्व अधिकारी तदंत कर रिपोर्ट देवा पर कोर्ट ऑफ द सब डिविजनल मजिस्ट्रेट केन्द्रापड़ा इन क्रिमिनल मीन्स नंबर 117 2021 रे 144 सीआरपीसी जारी करथिले किंतु समस्त नियम को उल्लंघन कर गिरीश एवं तांको परिवार सदस्य माने जोर जबरदस्त गृह निर्माण करुछंती। आईन श्रृंखला विपर्यस्त हेबाकु जाउछि। अन्यपटे एही जमी सीमा बाबद को नै ओडिशा हाईकोर्ट रे मामला चालू रहिछि। गिरीश और तांको पुओ राकेश किछि गुंडा लगाई जोर जबरदस्त बेआईन गृह निर्माण करुछंती। तेणु तुरंत एही बेआईन काम को बंद करिया पई जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन पाखरे दिलीप महांती निवेदन करथिले। ब्यूरो रिपोर्ट ग्लोबल टीवी।